क्या आपके घरों की दीवारों पे भी क्रैक्स आ गए हैं और ऐसी लाइनें बन गई हैं अजीब अजीब सी और ऐसे गंदा दिखता है? तो ये प्रोडक्ट आपकी दीवारों को इंस्टेंट रिपेयर कर देगा। बस जरा सा ऐसे अप्लाई करना है और चकाचक ऐसा लगेगा कि नई दीवार बनाई है। कोई क्रैक्स नहीं दिखेगा, कोई होल्स नहीं दिखेंगे और ऊपर से वाटर प्रूफ भी है। नो होल्स, नो क्रैक्स विजिबल आफ्टर दिस। अब पेंटर नहीं, आप खुद फिक्स कर सकते हो ऐसे होल्स, क्रैक्स और ऐसी लाइंस को। अगर आपको ये प्रोडक्ट चाहिए तो कमेंट्स में जाके लिंक लिख दो, मैं आप तक ये प्रोडक्ट पहुंचा दूंगा। सेवन स्टफ का पेज सब्सक्राइब कर लो।